हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप देख रहे हैं राजस्थान का टेम्परेचर और 40 डिग्री टेम्परेचर में बारिश का मौसम है। तो देखिए कैसा दिख रहा है नज़ारा। ये हमारा मरुस्थल में पूरा ये मरुस्थल है। पीछे देख रहे हो रेत के टीबे है बड़े बड़े। राजस्थान के बाड़मेर जिले में है। बारिश के जैसा मौसम है, दिख रहा है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, बादल है। ये हमारे खेत में है, अभी हम